हाय गैस, जा रहे हैं, ड्यूटी का टाइम हो गया, 9 बज गया है, काम पे जा रहे हैं। अभी मैनेजर मशीन चला रहा है, अब हम आ गए हैं। अब ये नाश्ता करने जाएगा, अभी से ये मशीन नहीं चलाएगा, बस सिर्फ मशीन को सेट करेगा, कौन सा पीस लगेगा, क्या लगेगा। अभी देखिए ये काम कर रहे हैं। देखिए मेरा मैनेजर जो है नाश्ता खा रहा था, वो मेरे को थोड़ा अभी खाने के लिए दिया है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। नाश्ता देखिए, क्या बोलते हैं, घी राइस है, यहाँ नाम अलग अलग है बिल्कुल, आपको मैं दिखा रहा हूँ। देखिए ये देखिए, ये नाश्ता है। देखिए ये अभी खा रहा था तो बुला के मुझे दिया थोड़ा सा खाने के लिए। ये रूम पे आ गए हम, अब खाना बना रहे हैं, अंडा बन रहा है। देखिए अब अंडा खाएंगे, आज शनिवार है, कल संडे छुट्टी रहेगा। देखिए अभी अंडा खाएंगे। ये देखिए एक अंडा और बन रहा है अभी। देखिए रोटी बन गया है, अंडा रोटी खाएंगे और सो जाएंगे। कल छुट्टी है, फिर मंडे से ड्यूटी है। एक अंडा और बन रहा है अभी, तेल डाल दिए हैं। और उसके बाद ये एक अंडा और बना लेते हैं। 3 आदमी 3 अंडा है। ये देखिए